आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने फ़ोन में टाइपिंग साउंड बंद कैसे करें। तो यहाँ पे अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड से टाइपिंग कर रहे हैं तो टाइपिंग करने पर ये साउंड आता है, तो ये साउंड ऑफ कैसे करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए, फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए। नीचे आने पर ये एडिशनल सेटिंग्स आएगा, तो ये एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करिए। यहाँ पे आने के बाद आएगा ऊपर ये लैंग्वेजेस एंड इनपुट, तो ये लैंग्वेजेस एंड इनपुट पे क्लिक करिए। यहाँ पे आने के बाद आएगा ये करंट कीबोर्ड, इसके नीचे ये मैनेज कीबोर्ड आएगा, तो ये मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक करिए। अब आपके फ़ोन के ये सारे कीबोर्ड आ रहे हैं, तो यहाँ पे ऊपर ये जी बोर्ड आएगा, तो ये जी बोर्ड पे क्लिक करिए। यहाँ पे जी बोर्ड पे क्लिक करने के बाद ऊपर ये लैंग्वेजेस आएगा, नीचे प्रेफरेंसेस आएगा और यहाँ पे सेटिंग में आने का दूसरा तरीका है। इसके लिए आप अपने फ़ोन में टाइपिंग के लिए कीबोर्ड ओपन करिए। आपके कीबोर्ड में एक ये सेटिंग्स का आइकन आएगा, तो ये सेटिंग पे क्लिक करिए। यहाँ पे अब ये प्रेफरेंसेस आएगा, प्रेफरेंसेस पे क्लिक करिए। नीचे आइए, साउंड ऑन की प्रेस आएगा, आपका ये ऑन होता है, तो इस बटन पे क्लिक करिए और इसे डिसेबल करिए, बंद करिए। साउंड ऑन की प्रेस ऑफ होने के बाद बैक आइए और अब चेक करिए टाइपिंग करने पर कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।